नमस्कार दोस्तों, मैं वर्षा आप सभी का सुनो कहानी चैनल में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको खांसी के कुछ घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ जिन्हें अपनाकर हम घर में ही हमारी खांसी को ठीक कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखें ताकि इनका आप प्रयोग करके अपनी बीमारी को दूर कर सकें। पहला उपाय 3 रत्ती यानी 375 मिलीग्राम फुलाया हुआ सुहागा शहद के साथ रात्रि में लेने से अथवा मुनक्के एवं मिश्री को मुंह में रखकर चूसने से खांसी में लाभ होता है। दूसरा प्रयोग 1 से 2 ग्राम मुलहटी एवं तुलसी का 5 से 10 मिलीलीटर रस मिलाकर शहद के साथ चाटने से अथवा 4-5 लौंग को भूनकर तुलसी के पत्तों के साथ लेने से सभी प्रकार की खांसी में लाभ होता है। तीसरा प्रयोग 2 ग्राम काली मिर्च एवं 1.5 ग्राम मिश्री का चूर्ण अथवा शीतोपलादी चूर्ण 1-1 ग्राम दिन में 3-4 बार शहद के साथ चाटने से खांसी में लाभ होता है। चौथा प्रयोग पीपरा मूल, सौंठ एवं बहेरा दल का चूर्ण बनाकर शहद में मिलाकर प्रतिदिन खाने से सर्दी, कफ, खांसी मिटती है। पांचवा प्रयोग हल्दी के टुकड़े को घी में सेककर रात्रि को सोते समय मुंह में रखने से कफ, सर्दी व खांसी में फायदा होता है। कष्टदायक खांसी भी उससे कम होती है। साथ साथ हल्दी के धुएं का नस्सी लेने से सर्दी और जुकाम तुरंत मिटते हैं। छठा प्रयोग अनार की सूखी छाल आधा तोला बारीक कूटकर छानकर उसमें थोड़ा सा कपूर मिलाएं। यह चूर्ण दिन में 2 बार पानी के साथ मिलाकर पीने से भयंकर कष्टदायक खांसी मिटती है। सातवां प्रयोग सर्दी, जुकाम एवं खांसी में हल्दी नमक मिश्रित ताजे भुने हुए 1 मुट्ठी चने सुबह तथा रात्रि को सोते वक्त खाएं, किंतु उसके ऊपर पानी न पिएं। भोजन में घी, दूध, शक्कर, गुड़ एवं खटाई का सेवन बंद कर दें। सर्दी खांसी वाले स्थायी मरीज के लिए यह एक सस्ता प्रयोग है। आठवां प्रयोग हल्दी नमक वाली भुनी हुई अजवाइन को भोजन के पश्चात मुखवास के रूप में नित्य सेवन करने से सर्दी खांसी मिट जाती है। अजवाइन का धुआं लेना चाहिए। अजवाइन को पोटली से छाती का सेक करना चाहिए। मिठाई, खटाई एवं चिकनाई युक्त चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। गर्मी की खांसी दोस्तों, गर्मी में हमें जो खांसी होती है उसके उपाय के लिए सौंफ एवं मिश्री का चूर्ण बार बार मुंह में रखने से गर्मी की खांसी मिटती है। दोस्तों, ये सभी सामग्री हमें पंसारी की दुकान पर आसानी से मिल जाती हैं। आप इन प्रयोगों को अपनी खांसी ठीक करने में प्रयोग कर सकते हैं। आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।